तो दोस्तों क्या आप भी कुछ ऐसा या फिर कुछ ऐसा साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो और यकीन मानो कि दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों इससे भी बेहतर जो है आप लोग हजारों लाखों साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो और वो भी दोस्तों बिल्कुल फ्री और वो भी दोस्तों कम समय में। क्योंकि दोस्तों अगर होता क्या है कि दोस्तों अभी के टाइम पर जो है यूट्यूब पर काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन बढ़ चुका है और इस कंपटीशन में दोस्तों अगर आप लोग को ग्रो करना है तो दोस्तों आप लोग को जो है अपने वीडियो का दोस्तों एडिटिंग में सुधार करना पड़ेगा। और दोस्तों वीडियो एडिटिंग में साउंड इफेक्ट दोस्तों किस तरीके से दोस्तों इंपॉर्टेंट रखता है वो इसके समझाने के लिए दोस्तों मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पर ये बताता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आप लोग इस टेक्स्ट को देखो, क्या दोस्तों आप लोग को देखने में और सुनने में अच्छा लगा? तो दोस्तों आप लोग कहोगे कि दोस्तों मुझे देखने में अच्छा लगा पर दोस्तों सुनने में अच्छा लगा नहीं। तो दोस्तों और अब आप लोग देखो तो दोस्तों क्या लग रहा है, दोस्तों आप लोग को देखने में भी अच्छा लग रहा है और दोस्तों उसे सुनने में भी अच्छा लग रहा है। उसी तरह से दोस्तों आप लोग जो है इमेज में भी होता है। आप लोग दोस्तों इस इमेज को देखो तो दोस्तों देखने में तो अच्छा लग रहा है पर दोस्तों सुनने में ही अच्छा नहीं लग रहा है। तो दोस्तों अगर सुनने में अच्छा लगाने के लिए दोस्तों मैं आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स में लगाता हूँ। तो अब आप लोग देखो दोस्तों क्या आप लोग का दोनों के दोनों अच्छा लग रहा है, यानी कि दोस्तों सुनने में भी अच्छा लग रहा है और दोस्तों जो है देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो इसलिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा जो है आप लोग के लिए दोस्तों साउंड इफेक्ट्स दोस्तों बहुत ज़्यादा आपके वीडियो को दोस्तों इंपॉर्टेंट रखता है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों बताऊंगा कि दोस्तों आप लोग जो है कहाँ से दोस्तों साउंड इफेक्ट दोस्तों डाउनलोड कर सकते हो और वो भी दोस्तों बिल्कुल फ्री और वो भी दोस्तों बहुत ही कम समय में। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। अगर आप दोस्तों मेरे चैनल पर नया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों इस तरीके का वीडियो दोस्तों मैं आप लोग के लिए लाता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को 3 प्लेटफॉर्म बताने वाला हूं जहां के दोस्तों मैं खुद यूज करता हूं और दोस्तों बहुत जो है बड़े बड़े क्रिएटर भी दोस्तों उसी तरीके से जो है साउंड इफेक्ट दोस्तों डाउनलोड करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले जो है मैं अपने स्क्रीन रिकॉर्डर दोस्तों यहाँ पर ऑन करता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों जो मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर है वो दोस्तों यहाँ पर ऑन हो चुका है एंड ऑन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप लोग क्या करना है तो दोस्तों आप लोग को चले जाना है दोस्तों अपने गूगल पर। यहाँ पर दोस्तों मैं चला गया अपने गूगल पर एंड यहाँ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सर्च करना है। तो दोस्तों सर्च क्या करना है तो दोस्तों एक वेबसाइट का नाम सर्च करना है जिसका नाम है दोस्तों mixkit.com। जैसे दोस्तों यहाँ पर mixkit.com यहाँ पर पहले से लिखा हुआ था तो उसको दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है एंड यहाँ पर सर्च करोगे दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों नीचे में आप लोग जाना है एंड नीचे में जाने के बाद दोस्तों आप लोग को दोस्तों पहला वाला वेबसाइट मिलेगा पर वेबसाइट पर आप लोग क्लिक नहीं करना है। दोस्तों आप लोग नीचे में जाओगे तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को एक और ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों इनक्रेडिबल फ्री साउंड इफेक्ट। सिंपली आप लोग को उसी पर क्लिक कर देना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर इनक्रेडिबल फ्री साउंड इफेक्ट्स पर दोस्तों यहाँ पर मैं करता हूँ क्लिक एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों अब क्या करना है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को दोस्तों कुछ इस तरीके का जो है इंटरफेस खुल कर आएगा। इस पर दोस्तों आप लोग मतलब लाखों नहीं कर सकता पर दोस्तों इस पर जो है करोड़ों हैं, इस पर दोस्तों करोड़ों साउंड इफेक्ट्स हैं। पर वो दोस्तों अपने कैटेगरी के मुताबिक आप लोग दोस्तों साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लाओगे, आप लोग को दोस्तों नाम तो पता ही नहीं है। दोस्तों उसके लिए क्या करना है तो दोस्तों आपका जो मतलब दोस्तों आप लोग जो जिस तरीके के दोस्तों आप लोग वीडियो बनाते होंगे तो उसी तरीके का दोस्तों ऊपर में जो है आप लोग को कैटेगरी मिलेगा। जैसे में दोस्तों आप लोग ट्रांजिशन लेना है तो दोस्तों ट्रांजिशन ले सकते हो, फनी लेना है तो फनी ले सकते हो, बहुत सारे हैं। जैसे में दोस्तों मैं यहाँ पर जो है टेक्नोलॉजी का यहाँ पर चूज करता हूँ, बहुत सारे यहाँ पर कैटेगरी में आ गया। और दोस्तों टेक्नोलॉजी में भी दोस्तों बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं। जैसे कि आप लोग देखो तो दोस्तों क्या लिखा हुआ है, टेक्नोलॉजी में हो गया, ब्लिप हो गया, बजर हो गया, कैमरा हो गया, क्लिक हो गया, बहुत सारे हैं। जैसे कि दोस्तों मैं एक एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर जो है क्लिक वाले यहाँ पर जो है इसको दोस्तों यहाँ पर मैं चूज करता हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर मैं क्लिक साउंड इफेक्ट पर दोस्तों है इस पर मैं क्लिक किया एंड यहाँ पर आप लोग देखो तो दोस्तों बहुत सारे आप लोग देखे। जैसे मैं यहाँ पर कैमरा शूटर क्लिक, यहाँ पर बहुत सारे क्लिक आ गए, जैसे क्लासिक क्लिक, यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे आप लोग जो है क्लिक साउंड इफेक्ट्स आप लोग को मिलेंगे। और इसको दोस्तों डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप लोग क्या करना है तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग नीचे में दोस्तों डाउनलोड का एक ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली आप लोग दोस्तों उसी पर डाउनलोड करोगे तो दोस्तों ये जो है आपका डाउनलोड होने लगेगा। ये तो हो गया दोस्तों फर्स्ट प्लेटफॉर्म। और दोस्तों सेकंड प्लेटफॉर्म जो है इससे भी बहुत अच्छा है। तो उसके लिए आप लोग क्या करना है तो दोस्तों फिर से आप लोग जो है यहाँ पर गूगल में चले जाना है एंड गूगल में जाने के बाद दोस्तों एक और वेबसाइट का नाम सर्च करना है, जिस वेबसाइट का नाम है दोस्तों pixabay.com। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर मैं लिखता हूँ pixabay.com। इस पर दोस्तों बहुत सारे लोग सिर्फ और सिर्फ इमेज यूज करते हैं, पर ये दोस्तों इसमें जो है इमेज भी है, वीडियो भी है और साउंड इफेक्ट्स भी हैं। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर लिखता हूँ pixabay.com, ठीक है। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर पिक्साबे यहाँ पर लिखा एंड पिक्साबे दोस्तों जैसे यहाँ पर लिखा, यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे यहाँ पर इंटरफेस खुल कर आ गया। यहाँ पर दोस्तों आप लोग करना क्या है, जैसे मैं आप लोग जो है रॉयल्टी फ्री म्यूजिक डाउनलोड, यहाँ पर सिंपली आप लोग को उसी पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर रॉयल्टी फ्री वीडियोज पर यहाँ पर मैं क्लिक किया एंड यहाँ पर दोस्तों जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पर आप लोग देखो ये दोस्तों है जो है ये म्यूजिक आ रहा है दोस्तों, ये म्यूजिक का है। पर हम लोग क्या डाउनलोड करना है दोस्तों, ये जो है साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने हैं। तो उसी पर आप लोग जो है म्यूजिक पर आप लोग दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर मैं म्यूजिक पर क्लिक करता हूँ
एंड म्यूजिक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग म्यूजिक के नीचे में आप लोग देखो तो दोस्तों यहाँ क्या लिखा हुआ है, साउंड इफेक्ट्स। सिंपली आप लोग दोस्तों साउंड इफेक्ट्स पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे दोस्तों आप लोग साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करोगे, आपके सामने जो है कुछ इस तरीके का दोस्तों बहुत सारे आप लोग को इंटरफेस खुल कराएंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखो तो दोस्तों आप लोग को जो है बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे। जैसे में आप लोग देख सकते हो बेटर डे, कन्वर्सन डे, बहुत सारे आप लोग दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे जो है आप लोग साउंड इफेक्ट मिलेंगे। और इसको दोस्तों अपने मुताबिक आप लोग को जो है इसको सर्च करना पड़ेगा। जैसे में दोस्तों यहाँ पर आप लोग जो भी साउंड इफेक्ट दोस्तों डाउनलोड करना चाहते हो उसको दोस्तों यहाँ पर आप लोग ऊपर में सर्च करना है। तो जैसे मैं यहाँ पर मैं माउस क्लिक यहाँ सर्च करता हूँ एंड यहाँ पर जो है इसको दोस्तों सर्च करता हूँ। एंड जैसे दोस्तों यहाँ पर माउस क्लिक सर्च किया, यहाँ पर आप लोग देखो बहुत सारे आप लोग को माउस क्लिक का साउंड इफेक्ट आ गया। जैसे माउस क्लिक यहाँ पर बहुत सारे दोस्तों आप लोग जो है साउंड इफेक्ट आ गया। दोस्तों इसको दोस्तों डाउनलोड करने के लिए आप लोग क्या करना है, तो दोस्तों ऊपर में एक यहाँ पर आप लोग ऑप्शन दिख रहा है जिसमें यहाँ पर डाउनलोड का, यहाँ पर भी दोस्तों डाउनलोड का। सिंपली आप लोग जो भी दोस्तों आप लोग अच्छा लगे वो इसको दोस्तों यहाँ पर जो है सिंपली आप लोग इस पर जाकर और इसको दोस्तों आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। ये हो गया दोस्तों सेकंड प्लेटफॉर्म। और थर्ड प्लेटफॉर्म दोस्तों काफी ज्यादा मस्त है, जो कि दोस्तों मैं खुद इसका ही इस्तेमाल करता हूँ। दोस्तों थर्ड प्लेटफॉर्म है खुद दोस्तों यूट्यूब। पर दोस्तों आप लोग तो कहोगे कि दोस्तों यूट्यूब पर जो है कॉपीराइट आ जाएगा, पर दोस्तों वो मैं बताता हूँ कि दोस्तों किस तरीके से जो है यूट्यूब पर जो है आप लोगों को बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर यूट्यूब पर गया एंड यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को सर्च करना है। दोस्तों आप लोग चाहे कितना भी जो है आप लोग जो है इस पर सर्च करो और दोस्तों आप लोग जो है बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिलने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर दोस्तों सर्च करता हूँ क्या, दोस्तों यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ जो है हुज साउंड इफेक्ट। जैसे मैं हुज साउंड इफेक्ट यहाँ पर सर्च करता हूँ, ठीक है। जैसे मैं दोस्तों ऊपर में आ गया हुज साउंड इफेक्ट्स, यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो है साउंड इफेक्ट। दोस्तों यहाँ पर जैसे हुज साउंड इफेक्ट सर्च किया दोस्तों आप लोग देखो बहुत सारे यहाँ पर हुज वाले साउंड इफेक्ट्स आ गए। जैसे कि आप लोग यहाँ पर बहुत सारे जो ये दोस्तों हजारों लाखों हैं, पर ये दोस्तों अगर आप लोग इसका इस्तेमाल करोगे तो दोस्तों आपके ऊपर जो है कॉपीराइट आ जाएगा, यानी कि दोस्तों यूट्यूब जो है आपके कॉपीराइट दे देगा। उसको दोस्तों कॉपीराइट नहीं लेने के लिए आप लोग क्या करना है, तो दोस्तों ऊपर में चले जाना है एंड यहाँ पर जो है 3 डॉट का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली हम लोग 3 डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ फिल्टर वाला ऑप्शन पर यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा। एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग नीचे में एक ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों क्रिएटिव कॉमन्स। जैसे मैं यहाँ पर नीचे में आप लोग क्रिएटिव कॉमन्स पर ऊपर क्लिक करना है। ये क्रिएटिव कॉमन है क्या, तो ये क्रिएटिव कॉमन ये है कि दोस्तों एक ऐसा चैनल जो है दो कि दोस्तों आप लोग को जो है फ्री जो है कॉपीराइट फ्री आप लोग जो है साउंड इफेक्ट्स दोस्तों प्रोवाइड कराते हैं। जैसे मैं यहाँ पर क्रिएटिव कॉमन पर यहाँ पर अप्लाई करता हूँ एंड जैसे दोस्तों यहाँ पर अप्लाई किया, यहाँ पर आप लोग देखो तो बहुत सारे जो है ईयर हुज बहुत सारे आप लोग को हुज साउंड इफेक्ट मिल गए। ये दोस्तों खुद जो है ये दोस्तों बिना कॉपीराइट के है। ये दोस्तों इस चैनल जो है आप लोग कॉपीराइट कभी भी नहीं देंगे। मैं भी दोस्तों खुद इसका ही इस्तेमाल करता हूँ। इस पर दोस्तों हजारों लाखों करोड़ों जो है इस पर दोस्तों साउंड इफेक्ट्स हैं और इसे जो है आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हो, वो दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से है आप लोग भी दोस्तों हजारों लाखों साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो और उससे जो है अपने वीडियो को दोस्तों अट्रैक्टिव, एंगेजिंग और दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रोफेशनल बना सकते हो। तो दोस्तों मैंने बताया कि दोस्तों किस तरीके से जो है अनलिमिटेड दोस्तों साउंड इफेक्ट डाउनलोड करनी है और वो भी दोस्तों कम समय में और वो भी दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप लोग दोस्तों मेरा वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों इस तरीके का वीडियो बनाने में भाई लोग बहुत ज्यादा मेहनत लगता है। इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि दोस्तों मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए